गाइस, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज मैं अपने इस लेनोवो के लैपटॉप की रैम अपग्रेड करने वाला हूँ। ये है लेनोवो का मॉडल S145। इसमें ऑलरेडी 4 GB रैम है, लेकिन इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा स्लो हो चुकी है। तो इसमें मैंने ऑनलाइन अमेज़ोन से रैम मंगाई है 8 GB की क्रूशियल की। आप ये याद रखें कि आपके पास लेनोवो का S145 मॉडल है तो आप इसमें जो सपोर्ट होगी रैम वो है 2400 मेगाहर्ट्ज़ की। 3200 वाली मत मंगाएं। ये 8 GB की है। ये मेरे को 1400 रुपये की पड़ी है अमेज़ोन से। अब मैं इसको लैपटॉप में लगाता हूँ और आपको दिखाता हूँ कैसे। पहले आपको सारे स्क्रूज खोलने होंगे। यहाँ से पैनल मैंने निकाल दिया है। काफ़ी हार्ड होता है, ध्यान से खोलें आराम आराम से। हमारा ओपन हो चुका है। ये हमारा पूरा लैपटॉप है। ये इसमें हार्ड डिस्क है, ये बैटरी है और ये है रैम वाला पोर्शन। इस वाले मॉडल में कवर है, इसलिए हमें ये क्लिप्स हैं साइड में। जूम करो, पास लेगा। हमें इन्हें ऐसे हटा के ध्यान से ऐसे कर देना है। ये चारों तरफ है क्लिप्स, इनको ऐसे धीरे धीरे मोड़ दें। ये ऐसे निकल जाएगा। ये निकल गया इसका ब्रैकेट। अब ये हमारी रैम है। नॉर्मल यूज है। अब हमें इस तरीके से रखना है इसे। जो ये हमारा क्रूशियल लिखा हुआ है कंपनी नेम, ये नीचे की साइड रहेगा। इसको ऐसे रख के 30 डिग्री पे और हमें इसे ऐसे कर देना है। ये अपने आप फिक्स हो जाएगा। ये हमें करना है। अब हम इसके पैनल को बंद करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं कि रैम कहाँ पर शो करेगा, कितनी रैम हो गई है। सो गाइज, ये देखिए, ये हमने लैपटॉप ऑन कर लिया है। अब इसमें हमने एक CPU जेड नाम का सॉफ्टवेयर डाला है जिसमें हमें हमारी रैम शो कर देगा। इसको यस, इसमें CPU, मेन बोर्ड, मेमोरी में यहाँ देखिए, ये पहले यहाँ पे 4 GB शो करता था, अब यहाँ पे 12 GB हो गया और ये दिखा दिया 2 × 64 बिट।